सो गाइस आज भी दिखाने वाले हैं आपको टॉय कलेक्शन। ये देखिए इतने सारे खरीद सकते हैं कोई को इतने सारे और इतने सारे और अभी तो क्लाइमैक्स अभी बाकी है। ये देखो बेड पर भी आधे पड़े हुए हैं, जगह नहीं मिली तो मैंने बेड पे रख दिए। बेड पे भी आधे टॉयज पड़े हुए हैं मेरे। देखो ये ऊपर सारी गेम्स वैसे खिलौने। देखो ये गन पूरा सेट है।